welcome back to my channel Techno Reviews. मेरा नाम है पुलकित and today I am going to show you how you can build a brand new CPU setup at a low price. So वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं एक शाउट आउट देना चाहूंगा। मैंने ये Gigabyte का J1800M D3P मदरबोर्ड जो कि आता है बिल्ट इन इंटेल कोर डुअल प्रोसेसर के साथ, वो मैंने बाय किया है संजय प्लेस आगरा से AS कंप्यूटर शॉप से। उसका मैंने एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सो नाउ लेट्स बिगिन द वीडियो। टुडे वी हैव Gigabyte J1800M D3P मदरबोर्ड और आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक लो सेटअप ब्रांड न्यू CPU कैसे आप बिल्ड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले एक वीडियो डाल चुका हूं जो कि AMD प्रोसेसर बेस्ड थी। आज ये जो मदरबोर्ड है वो इंटेल बेस्ड है जो कि बिल्ट इन होता है इसमें। इसकी प्राइस मैं आगे आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज हमारे पास है Gigabyte का J1800M D3P मदरबोर्ड जो कि है अल्ट्रा ड्यूरेबल, जो कि हमें प्रोवाइड करता है ह्यूमिडिटी प्रोटेक्शन, अल्ट्रा कूल, अल्ट्रा परफॉर्मेंस के साथ ही हमारे साथ है इसका सेलेरॉन डुअल कोर प्रोसेसर जो कि बिल्ट इन है इसके अंदर ही। बाकी बात करें इसके फीचर्स की तो पीछे अगर हम देखें तो के फीचर्स हमारे पास है स्पेसिफिकेशन जो कि CPU ऑन बोर्ड है जो कि बिल्ट इन है इंटेल डुअल कोर प्रोसेसर, और डिस्प्ले इंटरफेस है HDMI का हमें इसमें डिस्प्ले सब है। मेमोरी टाइप है 2 चैनल DDR3 की जो कि अप टू सपोर्ट करता है 8GB रैम, यानी कि आप 4GB की 2 रैम लगा सकते हैं इसमें। मेमोरी इसमें डेम है DDR3 की जैसे कि मैंने आपको बताया। एक्सपेंशन स्लॉट है 2 PCIe का एक और एक PCI स्लॉट है। SATA कनेक्टर्स 2 है हमारे पास, SATA 2 के, एक USB 3.0 का और 8 USB 2.0 के। तो USB ठीक ठाक है। और बाकी बात करें ऑडियो की 8 चैनल HD GB लेन के साथ है। बाकी इसके और फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास लिखा है कि ऑडियो नॉइज गार्ड प्रोवाइडेड है, साथ ही में है हाई क्वालिटी ऑडियो कैपेसिटर और ह्यूमिडिटी प्रोटेक्शन, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता ही दिया था कि ये आपको ह्यूमिडिटी से आपके मदरबोर्ड को प्रोटेक्ट करता है। और बाकी बात करें इसके फीचर्स की तो हमारे पास फ्रंट पैनल में है तो दे रखा है USB 2.0 के 2 इधर और 2 इधर साइड, साथ में है GB लैन, पावर इनपुट और इनपुट आउटपुट HD ऑडियो के लिए है कनेक्टर, साथ में USB 3.0 HDMI और डिस्प्ले के लिए। साथ ही में हमारे पास मिलता है एक LPT पोर्ट। ये होगा इसके स्पेसिफिकेशन कुछ। अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग आपको करके दिखाऊंगा कि अंदर से कैसा है और जानेंगे इसके बारे में थोड़ा सा और। तो चलिए, और अगर इसकी अनबॉक्सिंग करने से पहले अगर आपने अभी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर दीजिए और सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिएगा एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो जैसे कि मैंने इसकी सी पहले ओपन करी दी थी, तो अगर हम देखें तो हमारे पास है तो 2 SATA केबल SATA कनेक्टर्स के लिए, और अगर इधर देखें तो हमारे पास है IO शील्ड फ्रंट पैनल के लिए। और अगर मेन आइटम पे जाए तो ये है इसका मदरबोर्ड Gigabyte का। इसको पहले साइड रखते हैं थोड़ा और देखते हैं अंदर और क्या है हमारे पास। अंदर हम देखें तो ये हमारे पास है क्विक मैनुअल गाइड, साथ में है इसकी सेटअप इंस्टॉलेशन ड्राइवर डिस्क। तो बस यही है Gigabyte का J1800M D3P मदरबोर्ड जो कि आता है बिल्ट इन इंटेल डुअल कोर सेलेरॉन प्रोसेसर के साथ। और बात करें इसके ऊपर प्रोसेसर के ऊपर हमारे पास हीट सिंक का फीचर है, और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि 2 DIMM स्लॉट है जो कि आप सपोर्ट करते हैं अप टू 8GB मेमोरी की, मतलब 4GB की 2 रैम लगा सकते हैं। और बाकी बात करें इसमें SATA कनेक्टर्स प्रोवाइडेड है और शॉर्ट में और उसमें आऊं फास्ट तो इसमें USB 3.0 है, साथ ही में आपको मिलते हैं USB 2.0 के 8 पोर्ट। और बात करें इसकी प्राइस की तो ये मैंने बाय किया है अराउंड 4700 रुपीज का, जो कि मैंने बाय किया AS कंप्यूटर संजय प्लेस आगरा से, जिसका मैंने एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और बाकी बात की जाए इसके सेटअप की तो आगे हमारे पास है 4GB की DDR3 रैम जो कि है प्राइस इसके अराउंड 1100 रुपीज 1100, जो कि आता है 3 साल की वारंटी के साथ। और बाकी बात करें इसके आगे हार्ड ड्राइव स्टोरेज की तो ये हमारे पास है सेकेंड हैंड रिफर्निश, जो कि 200 से 500 GB की रिफर्निश सेकेंड हैंड हार्ड ड्राइव स्टोरेज आ जाती है 700 to 800 रुपीज की। तो दोस्तों यही मेन चीजें हैं जो आपके एक CPU लो बजट में ब्रांड न्यू बन जाएगा, जिसमें कि आता है ये आपका मदरबोर्ड बिल्ट इन डुअल कोर सेलेरॉन प्रोसेसर के साथ ही में हमारे पास है रिफर्निश सेकेंड हैंड 200 to 500 GB की हार्ड डिस्क जो कि आ जाती है 700 to 800 रुपीज की, और साथ ही में 4GB DDR3 रैम जिसकी प्राइस अराउंड रहती है 1100 की। तो दोस्तों इन सब के साथ आपको एक कैबिनेट चाहिए जो कि आप 1100 का ले सकते हैं, जो कि आता है SMPS के साथ, किसी भी कंपनी का, फॉक्सटेन, जेब्रॉनिक्स, कोई भी। और बाकी इन सब टोटल कॉस्ट देखी जाए तो इन सब की पूरी CPU की आपकी कॉस्ट पड़ी अंडर 8000
की, तो जो पिछली वीडियो थी उससे भी कम कॉस्ट में ये आपका सीपीयू तैयार है, जो इसमें आप अपना वर्क फ्रॉम होम, इंटरनेट सर्फिंग, माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड कोई भी वर्क, साथ में टैली सॉफ्टवेयर, टैली अकाउंटिंग का आप वर्क कर सकते हैं। और बाकी बचा आपकी TFT स्क्रीन और कीबोर्ड एंड माउस, तो उसकी प्राइस मैं आपको बताता हूँ। बात करें इसकी TFT स्क्रीन की, तो वो हम ले सकते हैं 15 इंच में आ जाएगी 2200 से 2500 रुपीज के बीच में, जो भी किसी भी कंपनी की आप ले सकते हैं। और बाकी बात है कीबोर्ड एंड माउस की, तो वो भी आप 250 से 300 रुपीज की रेंज में दोनों चीज आपकी आ जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिएगा एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे सोशल मीडिया के लिंक्स सारे दे रखे हैं एंड जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।